Hello friends and welcome to the Exams Made Simple, and we are back again with the Hindu Complete Newspaper Analysis for 19th of May 2019. 19 May 2019 ka news analysis dekhte before we start, these are the questions for you today. First question is Ordinance Making Power of President. Kis article ke antargat aati hai, kya kya iske important features hai, kya ek Constitutional Amendment Act ke liye ordinance aa sakta hai ki nahi aa sakta, money bill ke liye aa sakta hai ki nahi aa sakta. These are the different questions which you will answer, which you will be answering ya fir reading from your notes. Agar aap padh rahe hain to ye at least padh lijiyega. Second question is What is the difference between a national emergency and president rule? Kya kya difference hota hai, kaun se rights chale jate hain, kaun se rights nahi jate hain, kis emergency mein rights jate hain. Financial emergency bhi bata dijiyega, article 360 ke antargat ki kya India mein kabhi lagi ki nahi lagi hai, high court, supreme court ke judges ki salaries ka kya hota hai, ghata sakte ki nahi ghata sakte. These are different things which you will be reading under this. Third question is regarding Montague Chelmsford reforms. To aapko batana hai ki Montague Chelmsford reform kya the, kab aaye the, kya kya important features hai, bicameralism ke upar kya tha, and diarchy kya hoti hai. These are the different things which you will be reading ya fir answering in this question. Fourth question is What are the tributaries of Brahmaputra, Kaveri, Godavari, Krishna, Indus, Yamuna, Ganga, Mahanadi, Chambal? Keval itni nadiyon ki aapko tributaries yaad rakhni hai, Kaveri, Brahmaputra, Godavari, Krishna, Indus, Yamuna, Ganga, Mahanadi and Chambal. In rivers ki agar aap tributaries yaad kar lo to hope yahi hai ki inhi mein se kisi ek ki tributary puchega. So these are the four questions for you today which you will be answering. Inke answers kariyega ya answer agar aap nahi bhi likh rahe hain to at least padhiyega zarur, and do tell me that whether you have studied these things or not. Revision ke liye bahut important hai. Now the first news from the front page is about Ashok Lavasa pulls out of poll panel meetings on model code of conduct. Okay, so model code of conduct aap sabko pata hai, ek bar fir se repeat kar deta hu. Model code of conduct basically guidelines hain jo ki election commission dwara issue ki jati hain for the conduct of general elections. एक्चुअली में एम ये है कि टू इंश्योर फ्री एंड फेयर इलेक्शन, कोई ऐसी बात नहीं होनी चाहिए थ्रू आउट द इलेक्शन जो कि डेरोगेटरी हो फॉर द इलेक्शन, या फिर जो फ्री एंड फेयर इलेक्शन को होने से रोके. फॉर एग्जांपल हेट स्पीच या कुछ आप नई चीज़ें अनाउंस कर दो, जैसे कि नई वैकेंसीज अनाउंस कर दो, नए रिक्रूटमेंट अनाउंस कर दो, तो गवर्नमेंट ये सारी चीज़ें नहीं कर पाती है ड्यूरिंग द मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, यानी कि आचार संहिता के समय ऐसा नहीं कर पाती ताकि एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन मेंटेन रहे और हर पार्टी को इक्वल फुटिंग, इक्वल लेवल प्लेइंग फील्ड मेंटेन रहे. ये याद रखेगा बेसिकली एम इसका टू इंश्योर फ्री एंड फेयर इलेक्शन है. मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट फिफ्थ जनरल इलेक्शन यानी कि 1971 से स्टार्ट हुए थे, एंड ये कब फोर्स में आते हैं, दे कम इन टू फोर्स इमीडिएटली ऑन अनाउंसमेंट ऑफ इलेक्शन शेड्यूल बाय द इलेक्शन कमीशन. जिस दिन शेड्यूल अनाउंस किया जाता है इलेक्शन कमीशन द्वारा उसी दिन ये फोर्स में आ जाते हैं, टिल द प्रोसेस ऑफ इलेक्शन इज कम्प्लीटेड. ओके, टिल द इलेक्टोरल प्रोसेस इज कम्प्लीटेड तब तक ये मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू रहता है, ये याद रखेगा. अब अपन बात कर रहे हैं अशोक लवासा पुलिंग आउट ऑफ द पोल पैनल मीटिंग्स ऑन मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट. अब कोई भी अगर मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का वॉयलेशन होता है तो इलेक्शन कमीशन मीटिंग रखता है और फिर उसमें डिसाइड करता है कि क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए. अब रिसेंटली नरेंद्र मोदी के ऊपर बहुत सारे आरोप लगे कि ड्यूरिंग द टाइम ऑफ मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट ही वॉयलेटेड दैट कोड बाय हिज स्पीचेस, या कुछ भी ऐसा उन्होंने बोला उससे वॉयलेट हुआ है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट. उसकी मीटिंग्स हुई एंड उस मीटिंग में अशोक लवासा एक ऐसे व्यक्ति थे जिसने डिसेंटिंग नोट दिया था, मतलब कि दो लोगों ने बोला था कि इनको फ्री कर देना चाहिए, मतलब इनको बाइज्जत बरी कर देना चाहिए, बट अशोक लवासा वॉज द वन हु सेड दैट ही शुड नॉट बी फ्रीड. उन्होंने एक डिसेंटिंग नोट दिया था, बट ही इज सेइंग दैट द इलेक्शन कमिश्नर, द चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैज नॉट इंक्लूडेड हिज डिसेंटिंग नोट्स. उनके डिसेंटिंग नोट को इंक्लूड भी नहीं किया गया. ठीक है, आपने 2-1 से फैसला ले लिया, दैट इज़ वेरी गुड, बट एटलीस्ट हिज डिसेंटिंग नोट शुड हैव कम इन द पब्लिक डोमेन. उसको आपको इंक्लूड तो करना चाहिए था, बट ही इज सेइंग दैट द चीफ इलेक्शन कमिश्नर सेड दैट इट इज़ एन अवॉइडेबल कंट्रोवर्सी. मतलब कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ये बोलने से डर रहे हैं, घबरा रहे हैं कि ये बोल के कि ये अवॉइडेबल कंट्रोवर्सी है. तो दिस इज द थिंग विच हैज़ हैपन्ड, एंड अशोक लवासा ने बोला कि दिस इज द हरासमेंट ऑफ द इंस्टीट्यूशन. जब आपका लीडर ही ये बोलेगा कि ये अवॉइडेबल कंट्रोवर्सी है और क्यों फालतू में किसी के बारे में बोला, ऐसा तो बच्चे बोलते हैं ना अपने पड़ोस आस पड़ोस में, जब बच्चों की लड़ाई होती तो बोलते कह रहे क्यों फालतू से लड़ रहा है यार, वो बहुत ताकतवर है. तो दिस इज द थिंग विच हैज हैपेंड एक्चुअली, एंड द सुनील अरोरा हु इज द चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैज सेड दैट कि इट इज एन अवॉइडेबल कंट्रोवर्सी एज पर अशोक लवासा. देयरफॉर अशोक लवासा हैज पुल्ड आउट ऑफ द पोल पैनल मीटिंग्स. कोई भी पोल पैनल की मीटिंग अगर मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट वायलेशन पे होगी तो अशोक लवासा विल नॉट बी entering into that. Okay, so this is the front news item, isko yaad rakhega. Now
यहाँ पे प्रियंका गांधी से पूछा गया कि क्या राजीव गांधी के जो मर्डरर्स थे जिन्होंने उनका मर्डर किया था, 7 पीपल वर कन्विक्टेड अंडर दैट, क्या उनको पार्डन देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए। ऑन दैट शी हैज सेड दैट आंसर टू वायलेंस इज अहिंसा, वायलेंस कैन नॉट बी आंसर टू वायलेंस, वायलेंस ही वायलेंस का आंसर नहीं हो सकता। नो वन नोज क्या इसका मतलब है, क्या बोलना चाहते हैं आप। कुछ आर्टिकल्स याद रखिएगा, आर्टिकल 161 जो होता है उसमें गवर्नर के पास पावर होती है टू ग्रांट पार्डन्स, रिप्रीव, रिस्पाइट्स और रिमिशंस ऑफ पनिशमेंट, और टू सस्पेंड, रेमिट और कम्यूट द सेंटेंसेस ऑफ एनी पर्सन कन्विक्टेड। यहाँ पे एक चीज़ डिफरेंस याद रखिएगा कि प्रेसिडेंट के पास पावर है टू पार्डन द डेथ सेंटेंस एज वेल, बट गवर्नर कैन नॉट पार्डन द डेथ सेंटेंस, गवर्नर पार्डन नहीं कर सकता डेथ सेंटेंस को, केवल सस्पेंड, रिमिट या कम्यूट कर सकता है। तो ये भी याद रखेगा, दिस इज द डिफरेंस बिटवीन द पार्डनिंग पावर ऑफ प्रेसिडेंट वर्सेस द गवर्नर। जो पार्डनिंग पावर ऑफ प्रेसिडेंट है वो आर्टिकल 72 के अंतर्गत आती है, 72 आर्टिकल के अंदर आती है, और गवर्नर की जो पार्डनिंग पावर है वो आर्टिकल 161 के अंतर्गत आती है। तो दिस इज द थिंग विच यू शुड रिमेंबर एज वेल। ओके, लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पेज, आगे की तरफ मूव करते हैं। यहाँ पे एक बेसिकली स्टेटमेंट था जो कि देवेंद्र फडणवीस ने बोला है, ये महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर हैं, इन्होंने बोला है इसका यूज़ आप आंसर राइटिंग में कर सकते हो। ट्रांसफॉर्मिंग ट्रांसफॉर्मिंग लाइव्स इज टू रिवॉर्ड फॉर सिविल सर्वेंट्स, ट्रांसफॉर्मिंग लाइव्स इज द टू रिवॉर्ड फॉर सिविल सर्वेंट। उन्होंने सिविल सर्वेंट के ऊपर बाकी बेसिकली बोल रहे थे, सीएम सेड दैट द लाइफ ऑफ अ आर्टिस्ट एंड अ ब्यूरोक्रेट इज सिमिलर, एक आर्टिस्ट और एक ब्यूरोक्रेट की लाइफ सिमिलर होती है इन अ वे दैट बोथ कैन ट्रांसफॉर्म पीपल्स लाइफ। द ट्रू रिवॉर्ड फॉर अ सिविल सर्वेंट इज वेन दे सी पीपल्स लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग बिकॉज ऑफ देम। तो ये सब आप आंसर में, जब एथिक्स का आंसर आएगा या कुछ ऐसा आंसर आएगा पब्लिक सर्विस के ऊपर आएगा, तो आप उसमें ये सारी चीज़ें लिख सकते हैं। कल बुद्ध पूर्णिमा थी याद रखिएगा, ठीक है। प्लेटलेट डोनर हेल्पलाइन अनवील्ड, नाउ इंडियाज़ फर्स्ट प्लेटलेट डोनर हेल्पलाइन हैज़ बीन अनवील्ड ऑन नेशनल डेंगू डे। नेशनल डेंगू डे अभी थर्सडे को था, ओके याद रखिएगा, थर्सडे को था नेशनल डेंगू डे, और वहाँ पे इंडियाज़ फर्स्ट प्लेटलेट डोनर हेल्पलाइन वॉज अनवील्ड। डेंगू के समय क्या होता है, प्लेटलेट काउंट बहुत ज़्यादा डिक्रीज हो जाता है, प्लेटलेट काउंट बहुत ज़्यादा डिक्रीज हो जाता है, ऐसे टाइम पर आपको प्लेटलेट डोनर की ज़रूरत पड़ती है। ओके, सो उसी कारण से ये नेशनल प्लेटलेट हेल्पलाइन अनवील की गई है, इंडियाज़ फर्स्ट प्लेटलेट डोनर हेल्पलाइन अनवील की गई है डेंगू डे के दिन ही, है ना। एंड थ्रू दिस द फैमिलीज ऑफ डेंगू पेशेंट्स कैन एक्सेस द प्लेटलेट डोनर्स फ्रॉम अ पूल। ओके, तो एक पूल के थ्रू वो उस प्लेटलेट डोनर के थ्रू ले सकते हैं। ओके, तो याद रखिएगा, एट दिस इज एन इनिशिएटिव ऑफ गोदरेज HIT। ओके, तो किसका इनिशिएटिव है, गोदरेज HIT। ओके, ये याद रखिएगा, दिस इज द थिंग यहाँ पे लिखा हुआ है, गोदरेज HIT। तो इंडिया का पहला प्लेटलेट डोनर हेल्पलाइन है जिसको कैनवील किया गया है। प्लेटलेट्स के बारे में एक चीज़ यहाँ पे लिखी गई है, अनलाइक ब्लड प्लेटलेट्स कैन नॉट बी स्टोर्ड फॉर मोर देन 5 डेज। तो ये भी फीचर याद रखिएगा। एक और क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ कि प्लेटलेट्स के बारे में सारी चीज़ लिखिए, प्लेटलेट्स के बारे में सारी चीज़ लिखिएगा, प्लेटलेट्स के ऊपर क्वेश्चन भी आ सकता है UPSC में, उसके उसको पढ़ लीजिएगा, प्लेटलेट्स क्या होता है, ओके, प्लाज्मा क्या होता है, प्लेटलेट क्या होता है, लिम्फ क्या होती है, ये दो तीन चीज़ें हैं जो पढ़ लीजिएगा। अनलाइक ब्लड प्लेटलेट्स कैन नॉट बी स्टोर्ड फॉर मोर देन 5 डेज, 80% ऑफ द सिटीजंस आर अनअवेयर ऑफ दिस। ओके, याद रखिएगा, 5 दिन से ज़्यादा ये स्टोर नहीं कर सकते आप प्लेटलेट्स को, जैसे ब्लड स्टोर करते हैं ना वैसे प्लेटलेट्स को नहीं कर सकते, रिमेंबर दिस ऑल्सो। नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पेज, आगे की तरफ मूव करते हैं, और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स हैं, ये एड्स हैं इनको नहीं देखेंगे अपन। 26 डैम्स इन स्टेट हिट जीरो वाटर स्टोरेज लेवल। कल भी मैंने आपको बताया था कि IMD ने और स्काईमेट ने ये प्रिडिक्ट किया है कि बहुत ज़्यादा डिलेड मानसून होगा। इसके साथ साथ बहुत सारे स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पे अभी मैंने आपको बताया कि ड्रॉट के लिए अभी रिसेंटली कुछ रेजोल्यूशंस लिए गए हैं, और वो स्टेट्स में महाराष्ट्र भी एक स्टेट आता है। क्यों ऐसा है, क्योंकि वहाँ पर जो वाटर लेवल है बहुत सारे जो वहाँ पर डैम्स हैं उसमें बहुत ज़्यादा डिक्रीज आ गया है, बहुत ज़्यादा डिक्रीज आ गया है, एंड इन फार क्राई फ्रॉम लास्ट ईयर सिचुएशन। हुआ यह कि 26 रिजर्वर्स इन महाराष्ट्र हैव ऑलरेडी रीच्ड जीरो स्टोरेज। ओके, 26 रिजर्वर्स में महाराष्ट्र में जीरो स्टोरेज लेवल पे आ गया है ना, तो ये चीज़ दिखाती है कि बहुत ज़्यादा वाटर की वहाँ पे स्कर्सिटी हो चुकी है। एंड और इसके अलावा बहुत सारे रिजर्वर्स है जहाँ पे लेवल घटा है, बट 26 में तो जीरो हो चुका है। ओके, एंड दिस इज टर्म्ड एज एन एनिमल फार्म सिचुएशन, इसको एनिमल फार्म सिचुएशन कहा जा रहा है, वेयर ओनली द फिटेस्ट विल सर्वाइव। ओके, तो ये याद रखिएगा, ये सारी चीज़ें कुछ चीज़ें लिखी गई। स्काईमेट के बारे में मैंने आपको कई बार बताया कि स्काईमेट जो है एक प्राइवेट वेदर फोरकास्टिंग इंडस्ट्री कंपनी है, इंडिया की ही है, प्राइवेट वेदर फोरकास्टिंग इंडस्ट्री, जो कि कब स्टैब्लिश की गई थी, 2003 में ये स्टैब्लिश की गई थी, ये याद रखिएगा। ओके,
टाइगर स्पॉटेड इन गोवाज ओनली नेशनल पार्क, तो टाइगर दिखाई दिया है गोवा के केवल एकमात्र नेशनल पार्क में, और उसका नाम है भगवान महावीर नेशनल पार्क इन साउथ गोवा। ओके, तो भगवान महावीर नेशनल पार्क जो है कहाँ पर है आपका, ये साउथ गोवा में है, ये गोवा का एकमात्र नेशनल पार्क है। इसके अलावा वहाँ पे एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है जिसका नाम है महादी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ओके, महादी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये याद रखेगा, महादी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। और यहाँ पे जो नेशनल पार्क है उसका नाम क्या है आपका, भगवान महावीर नेशनल पार्क। एक बॉडी का नाम आया था NTCA यानी कि नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, उसके बारे में बता देता हूँ। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी जो है एस्टैब्लिश हुई थी दिसंबर 2005 में, दिसंबर 2005 में एस्टैब्लिश हुई थी फॉलोइंग द रिकमेंडेशन ऑफ द टाइगर टास्क फोर्स। एक टाइगर टास्क फोर्स बनाई गई थी जिसके रिकमेंडेशन के बाद दिसंबर 2005 में ये बॉडी बनाई गई नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी। केवल इसको नॉर्मल बॉडी की तरह नहीं बनाया गया, इसको स्टैट्यूटरी पावर दिए गए अंडर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1972। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड वेरी ट्रिकी एज वेल। 2005 में ये बॉडी बनी है, लेकिन जो इसकी स्टैट्यूटरी पावर है वो आर्टिकल वो सेक्शन वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 से इसको मिलती है। ओके, तो याद रखिएगा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 को अमेंड किया गया था टू प्रोवाइड फॉर कंस्टिट्यूटिंग दिस NTCA। बहुत इंपॉर्टेंट है, कई लोग कन्फ्यूज होते हैं कि किस एक्ट के अंतर्गत बनाया गया इसको। तो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंतर्गत बनाया गया, ये याद रखेगा। NTCA बेसिकली सेटअप अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ द मिनिस्टर ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट। किसके चेयरमैनशिप में एस्टैब्लिश करते हैं, मिनिस्टर ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट में। इट अप्रूव्स द स्टेट लेवल स्टेट गवर्नमेंट प्लान्स फॉर टाइगर कंजर्वेशन, इट लेज डाउन द स्टैंडर्ड्स एंड मेजर्स, ऑल्सो प्रिपेयर्स रिपोर्ट टू बी लेड डाउन इन फ्रंट ऑफ द पार्लियामेंट। इसके साथ साथ इन्होंने इसके साथ एक प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट हुआ था 1973 को, उसको भी मॉनिटर करता है अब ये। तो प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में मॉनिटर लॉन्च हुआ था, उसको मॉनिटर करता है NTCA। NTCA एट प्रेजेंट इज द स्टैट्यूटरी बॉडी अंडर MOEF। इट कंडक्ट्स टाइगर सेंसस एवरी 4 ईयर, हर 4 साल में टाइगर सेंसस भी कंडक्ट करता है। तो ये भी क्वेश्चन आ चुका है UPSC में कि कितने सालों में टाइगर सेंसस कंडक्ट किया जाता है, तो हर 4 साल में टाइगर सेंसस किया जाता है बाय NTCA, ये भी याद रखेगा। लेट्स मूव टू द नेक्स्ट न्यूज़ आइटम्स, आगे की तरफ मूव करते हैं। मोदीज़ टेक ऑफेंस टू राहुल चोर रिमार्क। बेसिकली यहाँ पे मोदीज़ कम्युनिटी क्लैन के बारे में बताया गया, तो वो बता देता हूँ आपको। इट इज़ अ क्लैन ऑफ आदि कम्युनिटी। ओके, मोदी इज अ क्लैन ऑफ आदि कम्युनिटी दैट मोस्टली इनहैबिट द सेंट्रल अरुणाचल प्रदेश। तो सेंट्रल अरुणाचल प्रदेश का रीजन ये इनहैबिट करते हैं मोदी, बेसिकली एक क्लैन है आदि कम्युनिटी का, और वहाँ पर ये करते हैं। देयर नंबर इज़ नियरली 5,000, 5,000 की संख्या में है ये। ओके, ये याद रखिएगा, अरुणाचल प्रदेश के रीजन में मोदी इज़ अ क्लैन ऑफ आदि कम्युनिटी। और आदि कम्युनिटी के बारे में बात करें तो आदि कम्युनिटीज़ आर अमंग द लार्जेस्ट इंडिजिनस कम्युनिटीज़ इन द स्टेट, एडिंग की थोड़ी बहुत पॉपुलेशन आपको तिब्बतन ऑटोनॉमस रीजन ऑफ चाइना में भी मिल जाएगी। ओके, तिब्बतन ऑटोनॉमस रीजन ऑफ चाइना में भी मिल जाएगी, वहाँ पर इनको लोबा कहा जाता है, लोबा। ओके, तो लोबा कहा जाता है, सो रिमेंबर दैट ऑल्सो। नाउ वी कैन मूव टू द नेक्स्ट न्यूज़ आइटम, आगे की तरफ मूव करते हैं। 150 मिलियन वर्ल्ड बैंक लोन लाइकली फॉर रिबिल्डिंग केरला। अब यहाँ पे हम बात करेंगे, बेसिकली पहले तो वर्ल्ड बैंक की बात कर लेते हैं, वर्ल्ड बैंक क्या है, कब बना। तो वर्ल्ड बैंक बेसिकली इंस्टीट्यूशन है क्रिएटेड बाय द ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस। ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस हुई थी 1944 में, वहाँ पे वर्ल्ड बैंक बनाया गया। अब वर्ल्ड बैंक के साथ एक और बॉडी थी जो ब्रेटन वुड्स में बनाई गई थी, आपको बताना है कौन सी बॉडी थी, ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस में कौन सी और बॉडी बनाई गई थी वर्ल्ड बैंक के साथ। दिस इज अ क्वेश्चन फॉर यू। तो वर्ल्ड बैंक बेसिकली एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है दैट प्रोवाइड्स लोन फॉर डेवलपिंग कंट्रीज़ फॉर कैपिटल प्रोग्राम्स। लोन प्रोवाइड करती है डेवलपिंग कंट्रीज़ को फॉर कैपिटल प्रोग्राम्स। इट कंस्टिट्यूट्स ऑफ टू इंस्टीट्यूशंस, वर्ल्ड बैंक के अंतर्गत 2 इंस्टीट्यूशन आते हैं, याद रखेगा। एक आता है इंटरनेशनल बैंक फॉर रिकंस्ट्रक्शन डेवलपमेंट एंड दूसरा इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन। तो IDA और IBRD मिलकर वर्ल्ड बैंक बनाती है। ओके, इंटरनेशनल बैंक फॉर रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन, ये दोनों मिलकर वर्ल्ड बैंक बनाती हैं। फॉर्मेशन का ईयर अगर याद रखें तो जुलाई 1945, आप बोलेंगे वर्ल्ड बैंक का जुलाई 1945। हेडक्वार्टर इसका Washington DC यूनाइटेड स्टेट्स में है। मोटो इसका है वर्किंग फॉर अ वर्ल्ड फ्री ऑफ पॉवर्टी। मेंबरशिप 189 कंट्रीज IBRD में, 173 कंट्रीज IDA में। ओके, तो ये इसका पूरा फैक्ट है वर्ल्ड बैंक के रिगार्डिंग। अब वर्ल्ड बैंक जो आ रहा है बेसिकली, यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे एक टर्म है DPL। DPL यानी कि डेवलपमेंट पॉलिसी लोन। ओके, डेवलपमेंट पॉलिसी लोन की बात चल रही है। डेवलपमेंट पॉलिसी लोन थोड़ा डिफरेंट चीज़ होती है, उसकी हम बात करेंगे अभी। ये जो DPL है 150 मिलियन डॉलर का, इसको कौन इक्वली शेयर करेगा,
अब मैंने आपको पहले ही बता दिया कि वर्ल्ड बैंक में दो इंस्टीट्यूशन हैं, आईडीए और आईबीआरडी। इसीलिए देखो लिखा भी हुआ है कि जो 150 मिलियन डॉलर का लोन है डीपीएल वाला, उसको इक्वली शेयर किया जाएगा बाय आईडीए इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन और इंटरनेशनल बैंक फॉर रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट, ओके आईबीआरडी। तो आईबीआरडी आईडीए इसको इक्वली शेयर करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि यही तो वर्ल्ड बैंक मिलकर बनाते हैं, यही दोनों से तो वर्ल्ड बैंक बनता है ना, तो ये याद रखेगा, इसीलिए यहाँ पर लिखा गया है। अगर मैं आपको ऊपर नहीं बताता तो आपको कन्फ्यूजन होता कि सर यही दो बॉडीज़ क्यों हैं इक्वली शेयर करेंगे जब वर्ल्ड बैंक का नाम लिखा है। तो पर ऊपर मैंने आपको पहले ही वर्ल्ड बैंक बता दिया कि वर्ल्ड बैंक के अंदर ये दो बॉडीज़ आती हैं, इस कारण से ये दोनों शेयर करेंगे, है ना, तो इसको याद रखेगा। अब डीपीएल क्या होता है? बेसिकली डेवलपमेंट पॉलिसी लोन। अब डेवलपमेंट पॉलिसी लोन डिफरेंट होता है बाकी के प्रोजेक्ट स्पेसिफिक लोन से। क्या होता है, कुछ प्रोजेक्ट स्पेसिफिक लोन होते हैं जिसको पीएसएल बोलते हैं, प्रोजेक्ट स्पेसिफिक लोन। मतलब कि आपने बोला कि आपको डैम बनाना है, तो आपने सपोज लोन लिया वर्ल्ड बैंक से, नाउ यू कैन स्पेंड दैट मनी ओनली ऑन डैम्स। डैम्स बनाने के लिए ही आप वो पैसा खर्च करोगे, वो प्रोजेक्ट स्पेसिफिक लोन कहलाता है। और ऊपर से वर्ल्ड बैंक की जो अथॉरिटीज़ होती हैं वो मॉनिटर भी करती हैं कि आपने उनका यूज़ उसी में किया या नहीं किया। बट डेवलपमेंट पॉलिसी लोन इज़ डिफरेंट फ्रॉम प्रोजेक्ट स्पेसिफिक लोन। यहाँ पे वर्ल्ड बैंक कोई मॉनिटरिंग नहीं करता है, लेकिन आप इसको कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो। यू विल बी फ्री टू यूज़ इट इन विच एवर सेक्टर यू वांट, ओके। आप जिस सेक्टर में चाहो आप डेवलपमेंट स्पेसिफिक लोन को, डेवलपमेंट पॉलिसी लोन को यूज़ कर सकते हो। इसका इंटरेस्ट रेट जीरो या वेरी लो होता है, लॉन्ग टर्म रिपेमेंट होती है एंड 5 to 10 ईयर ग्रेस पीरियड भी होता है। जीरो और वेरी लो इंटरेस्ट रेट, लॉन्ग टर्म रीपेमेंट होता है प्लस 5 to 10 ईयर्स का ग्रेस पीरियड भी होता है। तो ये सारे कुछ फीचर्स हैं जो कि डेवलपमेंट पॉलिसी लोन के अंतर्गत आते हैं। सो वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। एंड अगर डीपीएल पास हो जाता है, मतलब ये फाइनली जो अभी बात चल रही है, ये फाइनलाइज हो जाता है, तो ये एक लॉटरी की तरह काम करेगा, क्योंकि यहाँ पे लोन का इंटरेस्ट रेट कम होता है, लॉन्ग टर्म रिपेमेंट होती है, 5 से 10 साल का ग्रेस पीरियड भी मिलता है। ये सारी चीज़ आप कहीं पे भी इसका यूज़ कर सकते हो। तो बेसिकली दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, अगर हम सक्सेसफुल हो जाते हैं इसको पाने में तो अच्छा है हमारे लिए। टेम्पल अथॉरिटीज आस्क डिवोटीज टू डिफर पिलग्रिमेज। अब धर्मस्थल जो है कर्नाटका में एक जगह है, धर्मस्थल इज इन कर्नाटका, बेसिकली वन ऑफ द वेल नोन पिलग्रिमेज सेंटर ऑन द फुदल्स ऑफ वेस्टर्न घाट्स के फुदल्स में आता है ये धर्मस्थल। कर्नाटका स्टेट अगर आपसे पूछेंगे तो कर्नाटका में आता है ये। यहाँ पे इतनी ज़्यादा वाटर क्राइसिस है कि भगवान को नहलाने के लिए भी पानी नहीं बचा, है ना। तो याद रखिएगा कि अगर 15 दिन में यहाँ बारिश नहीं हुई तो भगवान को नहलाने के भी वांदे हो जाएंगे यहाँ पे। और इसीलिए इन्होंने बोला है कि प्लीज़ टेंपल की जो पिलग्रिमेजेस है उनसे बोला है, जो भक्त है उनसे बोला है कि यहाँ पे प्लीज़ अभी मत आइए, ओके। एंड यहाँ का जो फुटफॉल है नियरली 30,000 to 60,000 डेली फुटफॉल है समर के टाइम पे। तो आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा मात्रा में लोग आते हैं यहाँ पे, ना, तो ऐसा भी नहीं कि कम लोग आते हैं। तो धर्मस्थल जगह याद रखिएगा कर्नाटका, ओके, दिस इज़ द प्लेस इन कर्नाटका। लेट्स मूव टू द नेक्स्ट न्यूज आइटम, आगे की तरफ मूव करते हैं। एमओडी रिजेक्ट्स वाइस एडमिरल वर्मास प्ली। तो डिफेंस मिनिस्ट्री ने रिजेक्ट कर दिया वाइस एडमिरल विमल वर्मा की प्ली को। विमल वर्मा कौन थे? विमल वर्मा सीनियर मोस्ट, जिनको नेवल चीफ बनना चाहिए था उनके अकॉर्डिंग, लेकिन वाइस एडमिरल करमवीर सिंह को बना दिया गया, वाइस एडमिरल करमवीर सिंह को नेक्स्ट नेवी चीफ बना दिया गया। तो इसलिए उन्होंने एप्लीकेशन की थी कि क्यों मैं सीनियर हूँ तो मुझे क्यों नहीं बनाया गया। तो जो मिनिस्टर ऑफ डिफेंस का रीज़न आया है, रिस्पॉन्स है, वो ये है कि सीनियॉरिटी इज़ नॉट द सोल क्राइटेरिया फॉर सेलेक्शन, ओके, सीनियॉरिटी इज़ नॉट द सोल क्राइटेरिया फॉर सिलेक्शन, तो ऐसा उन्होंने कहा है। लवासा पुल्स आउट ऑफ द इलेक्शन कमीशन मीटिंग, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया इस चीज़ के बारे में, ओके, आई हैव टोल्ड यू दिस इन द फ्रंट पेज ओनली। ये इलेक्शन वाले पेजेस है तो यहाँ पे अपन डिस्कस नहीं करेंगे कोई भी न्यूज आइटम। यूएन ओज $38 मिलियन फॉर पीस कीपिंग वर्क। तो इंडिया का $38 मिलियन जो है पैसा वो यूएन के पास है, यूएन ओ करता है, क्योंकि हमने पीस कीपिंग ऑपरेशंस पर अपनी फोर्सेस को भेजा था। तो ये इसके ऊपर काफ़ी इन्होंने बोला इंडिया वालों ने कि भैया पैसा दबा के बैठे हो हमारा, है ना, तो पैसा क्यों नहीं दे रहे, डिले क्यों कर रहे हो, रिम्बर्स करो ना आप हमारा पैसा जो आप लगते हो। तो वही चीज़ है, पीस कीपिंग ऑपरेशंस में हम अपनी जो फोर्सेस भेजते हैं उन सबसे जो रेवेन्यू मिलता है उसको नहीं दे रहे हैं वो लोग। ना यूके लॉ सिक्योर्स राइट्स ऑफ सिक्स टू कैरी किरपान। तो 5K आप सबको पता है, जो सिखिज्म के 5K हैं क्या क्या होते हैं आप ज़रूर मेरे को मेंशन करिएगा, 5Ks आर देयर। एंड उसके रिगार्डिंग यूके में एक लॉ पास हो गया है जिसके अकॉर्डिंग द सिख रेजिडेंट्स देयर दे कैन कैरी द किरपान्स एंड ऑल, ओके, फेस्टिवल्स के टाइम पे भी वो किरपान का यूज़ कर सकते हैं, ऐसा यूके में लॉ पास हो गया। तो प्लीज़ मेक श्योर यू रिमेंबर दिस।
Next, RBI now uses divergence to compel banks to improve their loan loss ratio. Divergence hota kya basically? Divergence takes place when the Reserve Bank of India finds that a lender has underreported or not reported at all bad loans in a particular year. Agar RBI ko lagta hai ki kisi bank ne bahut sare bad loans ho gaye hain but wo underreporting kar raha hai un loans ki ya fir report hi nahi kar raha hai un bad loans ki, to fir wo divergence ki madad lete hain. Okay? Bad loans in a particular year. Okay, then they ask the lender to make disclosure if under reporting is more than 10% of bad loans of or the provisioning. Okay, so agar 10% se zyada ki under reporting aapne ki hai bad loans ki, to aapko disclosure ke liye kaha jayega. This is what divergence is. Yaad rakhega. यही कहलाते हैं डाइवर्जेंस. आरबीआई क्या बोलता है ऐसे बैंक्स को जिन्होंने अंडर रिपोर्टिंग किया या रिपोर्ट ही नहीं किया है बैड लोन्स को पूरे ईयर में, उनको बोलेगा कि यू शुड डिक्लेयर और डिस्क्लोज ऑल द बैड लोन्स इन अ पर्टिकुलर ईयर अगर आपका जो अंडर रिपोर्टिंग है वो मोर देन 10%. अगर आपकी अंडर रिपोर्टिंग मोर देन 10% रही, मतलब अगर 1000 रुपये का बैड लोन है और आपने केवल 100 रुपये का बताया, ओके, केवल 100 रुपये का, 100 रुपये से भी कम का बताया कि अंडर रिपोर्टिंग कर दी, मतलब उसकी कि 1000 का था लेकिन आपने 100 रुपये से भी कम बताया, मतलब 10% से ज़्यादा, मतलब और ज़्यादा छुपाया आपने, तो वो चीज़ जो है किसके अंदर अंतर्गत आएगी, डिस्क्लोजर के अंदर आएगी. रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया उसको बोलेगा कि आप डिस्क्लोज करो. ओके, याद रखिएगा. तीन स्टेट रन बैंक्स हैं, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, इंडियन बैंक एंड सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया. इन्होंने रिपोर्टिंग की है एंड इनके ऊपर डाइवर्जेंस अब लागू पड़ेगा. नाउ दे विल हैव टू क्लासिफाई देयर एनपीए नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, और क्लासिफाई करना पड़ेगा कि उनका कितना बैड लोन चल रहा है. न्यू US इमिग्रेशन रूल्स टू बेनिफिट इंडियन प्रोफेशनल्स विद स्पेशल स्किल्स. अब जैसा कि मैंने कल आपको बताया था कि अब वो पॉइंट बेस्ड सिस्टम में चले जाएंगे, मूव करेंगे फॉर ग्रीन कार्ड्स. पॉइंट बेस्ड सिस्टम में क्या होगा कि अगर आपके पास कोई स्पेसिफिक स्किल है, कोई ऐसी चीज़ है, तो आपको अलग अलग पॉइंट्स मिलेंगे और उसको जोड़ के आपको बताया जाएगा कि आपको वीज़ा मिलेगा कि नहीं मिलेगा. बेसिकली ये चीज़ है वहाँ पे. ग्रीन कार्ड के लिए नया सिस्टम आ गया, पहले फैमिली बेस्ड सिस्टम था, अब उसके हट के आप पॉइंट बेस्ड सिस्टम आएंगे. तो किसी के पास स्पेशल आर्ट है, लैंग्वेज लिटरेचर का ज़्यादा नॉलेज है या कोई टेक्निकल स्किल है, तो इनको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा. तो यही चीज़ बोली जा रही है कि यहाँ पे हो सकता है कि इंडियंस को फ़ायदा हो, क्योंकि इंडियंस ऑलरेडी स्किलफुल होते हैं, बहुत ज़्यादा जानकार होते हैं, सब कुछ जानते रहते हैं, नो इट ऑल एटीट्यूड रहता है इंडियंस का, और हो सकता है कि वो उनके नंबर्स बढ़ जाएं. ओके, सो दैट इज़ द थिंग विच इज़ देयर. Why has the US raised trade war stakes? अभी रिसेंटली US और चाइना के बीच में ट्रेड वॉर चल रहा था, अभी फिर से US ने और ज़्यादा जो टैरिफ्स उनको बढ़ा दिया है प्रोडक्ट्स के ऊपर, टैरिफ्स और ज़्यादा बढ़ा दिया है. अब ये पूछा जा रहा है कि जो अभी रिसेंटली US ने 25% टैरिफ इंक्रीज़ किया है ऑन 200 billion ऑफ चाइनीज़ इम्पोर्ट्स, उसका रीज़न क्या है, क्यों ऐसा कर रहे हैं USA वाले, ये सारी चीज़ अपन इस आर्टिकल में देखेंगे. ट्रेड वॉर शुरू कब हुआ, पहली चीज़ तो ये देखते हैं. ट्रेड वॉर बेसिकली 2018 जनवरी में शुरू हुआ जब इम्पोज किया गया सोलर पैनल्स और वॉशिंग मशीन्स के ऊपर टैरिफ. सोलर पैनल और वॉशिंग मशीन्स के ऊपर टैरिफ वो किया डोनाल्ड ट्रंप ने, स्टार्ट किया. इसके बाद मार्च में उन्होंने स्लैब किया टैरिफ ऑन स्टील एंड एल्यूमिनियम. स्टील और एल्यूमिनियम पे उन्होंने ड्यूटीज़ बढ़ा दी. इसके बाद चाइना ने भी रिटेलिएट करा, $3 billion ऑफ US प्रोडक्ट्स के ऊपर उन्होंने भी टैरिफ इंस्टॉल किया. इस तरीके से बेसिकली 2018 जनवरी से ये स्टार्ट होता है सोलर पैनल वॉशिंग मशीन के बाद, फिर ये स्टील एल्यूमिनियम पे जाता है, उसके बाद चाइना रिटेलिएट करता है. Why did Mr. Donald Trump impose tariffs on China? क्यों टैरिफ इंस्टॉल किया जा रहा है, बार बार क्यों इम्पोज किया जा रहा है? बेसिकली अमेरिकन प्रेसिडेंट जो डोनाल्ड ट्रंप है, एक तो वो बिजनेसमैन है, दूसरी चीज़ कि वो क्रिटिक रहे हैं हमेशा US के डेफिसिट के, ट्रेड डेफिसिट के क्रिटिक रहे हैं. मतलब ही डज नॉट वॉन्ट अ ट्रेड डेफिसिट. अगर यार आपके यहाँ कोई चीज़ प्रोड्यूस नहीं हो रही है, दूसरे के यहाँ प्रोड्यूस हो रही है, तो ट्रेड डेफिसिट तो होगा ही ना. अगर चाइना मैन्युफैक्चरिंग करती है और आप सर्विस सेक्टर में अच्छे हो, तो कहीं ना कहीं आपको खरीदना तो पड़ेगा ही प्रोडक्ट्स, तो इसके लिए क्या है बुरा मानना. बट नहीं, वो उन क्रिटिक हैं कि ट्रेड डेफिसिट नहीं होना चाहिए और लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है. और ट्रेड डेफिसिट अगर आप USA और चाइना का देखें, दैट इज़ $419 billion, $419 billion का ट्रेड डेफिसिट है. मतलब देख सकते हो कितना ज़्यादा एक्सटेंट है, कितना ज़्यादा टैरिफ, मतलब ट्रेड डेफिसिट है. तो ये एक रीज़न है जिस कारण से वो इसको एक थ्रेट मानते हैं, इकोनॉमिक थ्रेट को वो नेशनल सिक्योरिटी का थ्रेट मानते हैं. एंड दैट इज़ ट्रू ऑल्सो, इकोनॉमिक थ्रेट इज़ अ थ्रेट टू नेशनल सिक्योरिटी. एंड यही रीज़न है कि उन्होंने ये बार बार टैरिफ्स इंस्टॉल करके अपने लोकल प्लेयर्स को ज़्यादा फायदा देने की कोशिश की है और ट्रेड डेफिसिट को घटाने की कोशिश की बेसिकली. कैन टैरिफ्स एड्रेस द डेफिसिट प्रॉब्लम? ओके, कैन टैरिफ्स एड्रेस द
डेफिसिट प्रॉब्लम। तो बेसिकली यहाँ पे यही सारी चीज़ें हैं कि ऐसा होता नहीं है अमूमन। देर आर स्ट्रक्चरल रीजंस वाई ट्रेड डेफिसिट मे बी हार्ड टू रिवर्स। ट्रेड डेफिसिट अगर एक बार हो गया तो आप रिवर्स नहीं कर सकते, इसका एक रीज़न है स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम। स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम क्यों है यहाँ पे, क्योंकि अगर आप यूएसए की इकोनॉमी का स्ट्रक्चर देखें तो वहाँ पे सर्विस सेक्टर ओरिएंटेड है, और अगर चाइना की इकोनॉमी देखें तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ओरिएंटेड है। तो यार जो मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है प्रोडक्ट तो वही ज़्यादा बनाएगा, आप क्या करोगे आप खरीदोगे कहीं ना कहीं से, और आप सर्विसेज में ज़्यादा अच्छे हो और आपकी सर्विसेज वो ले भी नहीं रहे हैं। दूसरी चीज़ ये भी है ना कि आपकी सर्विसेज फेसबुक व्हाट्सएप सब वो बंद करके बैठे हुए हैं चाइना वाले। तो ये एक रीज़न है कि इसको रिवर्स करना बहुत कठिन है, क्योंकि आप सर्विस दे रहे हो और वो प्रोडक्ट दे रहा है, एक्चुअली में प्रोडक्ट वो दे रहा है, तो ट्रेड डेफिसिट तो होगा ही होगा, है ना। ये सारी चीज़ें याद रखिएगा। वॉट हैज़ द इकोनॉमीज इम्पैक्ट ऑफ द टैरिफ्स बीन, मतलब क्या इकोनॉमिक इम्पैक्ट हुए हैं टैरिफ्स के, तो बहुत ज़्यादा हुए हैं, स्लो डाउन आपको दिख ही रहा है, वॉशिंग मशीन के प्राइजेस बढ़ गए, स्टील के प्राइजेस बढ़ गए, ये सब पहले ही दिख रहा होगा। एंड इसके अलावा मतलब दूसरी कंट्रीज़ में बहुत इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है, फॉर एग्जाम्पल इंडिया में भी अभी आपने देखा कि कितना ज़्यादा हमारे यहाँ भी प्रोडक्शन घट गया, हमारे यहाँ भी मैन्युफैक्चरिंग में वहाँ पर कॉन्ट्रैक्शन दिख रहा है। तो ये सारी चीज़ें बहुत सारी इकोनॉमीज़ में देखने को मिलेगा, तो याद रखिएगा। What has India's position been? India की position क्या रही कि India had last year secured an exemption from the US on steel and aluminium tariffs. पिछले साल तो हमने exemption ले लिया था steel और aluminium tariffs में, okay? ये याद रखेगा। बट अभी US ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव ने बोला है कि 2019 मार्च में कि इंडिया को अब कोई प्रेफरेंशियल मार्केट एक्सेस यानी कि जनरलाइज सिस्टम प्रेफरेंस के अंदर नहीं आएंगे हम। तो ये इससे हमको बहुत ज़्यादा $190 मिलियन लगभग पर ईयर की जो ड्यूटी रिडक्शंस थी वो हमने लूज़ कर दी है। सो दैट इज़ द थिंग दैट हैज़ हैपन टू इंडिया, इंडिया को ये चीज़ें हुई। प्लस हमारे ऊपर बहुत सारे बात भी बोली जा रही कि ईरान से नहीं ले सकते, ये सारी तो बहुत सारी चीज़ें जिसके ऊपर जिस तरह हमारे ऊपर भी रोक लगाई जा रही है। What is India's stand on data storage? अब देखो डाटा स्टोरेज में एक टर्म है बेसिकली डाटा लोकलाइजेशन। अभी रिसेंटली डाटा प्रोटेक्शन पॉलिसी जो आई है जिसका रिकमेंडेशन किसने दिया, जस्टिस श्री कृष्णा कमेटी ने, ओके? तो कल मैंने जो कमेटीज़ का वीडियो बनाया उसमें मैंने आपको बताया था ना, जस्टिस श्री कृष्णा कमेटी जो थी वो डाटा प्रोटेक्शन पॉलिसी डाटा प्रोटेक्शन बिल के ऊपर आई है, उसमें एक टर्म था डाटा लोकलाइजेशन। डाटा लोकलाइजेशन का मतलब ये है कि जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, सपोज यूएस की कोई कंपनी है, उसको एक कॉपी डाटा की इंडिया में भी लोकल कॉपी मेंटेन करनी पड़ेगी। फॉर एग्जांपल अगर फेसबुक का डाटा है तो उसकी एक कॉपी तो आप चलो अपने कंट्री में बनाओगे जहां सर्वर्स होस्टेड हैं, बट डाटा लोकलाइजेशन के अंदर एक रूल ये है कि आपको एक कॉपी डाटा की इस कंट्री में भी आपको मेंटेन करनी पड़ेगी। दिस इज़ व्हाट डाटा लोकलाइजेशन इट इज़। तो फेसबुक के ज़करबर्ग ने ये कहा कि भाई इससे होगा ये कि इससे मिसयूज हो सकता है। नाउ दे आर पॉइंटिंग टुवर्ड्स कि अगर हम डाटा की एक कॉपी यहाँ मेंटेन करेंगे तो आप मिसयूज कर सकते हो, आप बार बार इंटरफेयर करोगे, आप बोलोगे कि हमको डाटा दो, हमको ये दो वो दो। दैट इज़ द थिंग विच मार्क ज़करबर्ग हैज सेड, ओके? नाउ डाटा लोकलाइजेशन मैंने आपको बता दिया कि यू हैव टू मेंटेन अ कॉपी इन योर इन दिस कंट्री एज वेल, होस्ट कंट्री में भी आपको करनी पड़ेगी। नाउ Does it matter where the data resides? Yes, it definitely matters. पहली चीज़ तो ये कि अगर सपोज इंडिया की लॉ एजेंसीज को कोई क्रिटिकल डेटा चाहिए, सपोज कोई टेररिस्ट एक्टिविटी होती है एंड उसका कोई क्रिटिकल डेटा आपको चाहिए, तो अगर डाटा की लीगल कॉपी आपके यहाँ नहीं है लोकल कॉपी, तो आपको बहुत सारे लीगल बैकलॉग्स देखने को मिलेंगे वो डाटा अगर आपको दूसरी कंट्री से मंगाना पड़ा तो वहाँ पे फिर बोलेंगे यूएस का कोई लॉ है जो मना करता है, यूएस में अंडरसी फाइबर ऑप्टिक केबल नेटवर्क है उसको, मतलब बहुत सारे फिजिकल एज वेल एज आपको वर्चुअल ट्रेवल्स झेलने को मिल सकते हैं अगर आपके पास डाटा की लोकल कॉपी नहीं है तो। बट वहीं पर अगर आपने डाटा की लोकल कॉपी मेंटेन की है तो आपको अपनी कंट्रीज के लॉस के थ्रू वो डाटा मिल जाएगा, ओके? सो देयर शुड बी एटलीस्ट वन कॉपी ऑफ डेटा इन योर कंट्री एज वेल, ताकि आप ऐसे कोई क्रिटिकल सिचुएशन में अगर आपको डाटा चाहिए तो आप उसका यूज़ कर सकें। हाँ, लेकिन मिसयूज की संभावना भी है, बिल्कुल सही बात है, छोटी छोटी बातों में भी कहीं डाटा ना मांगने लगे ये, है ना, तो वो वाली चीज़ में नहीं होनी चाहिए। सो डाटा स्टोर्ड ओनली लोकली विदाउट इवन हैविंग अ कॉपी अब्रॉड इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट इंडियन डाटा फ्रॉम फॉरेन सर्विलेंस, ओके? तो एक चीज़ और उसमें ये बोली गई थी कि एक रिकमेंडेशन ये भी था कि एक डाटा की कॉपी केवल और केवल इसी कंट्री में होनी चाहिए, दूसरी कंट्री में होनी ही नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर एक कॉपी बाहर भी मेंटेन्ड है तो फॉरेन सर्विलेंस होगा ना, वो भी तो मॉनिटर कर सकते हैं हमारे ऊपर देख सकते हैं, हमारी चैट पढ़ सकते हैं ना, बहुत सारी चीज़ें जो कर सकते हैं, और फ्री बैठे ही रहते हैं वो लोग, पैसे हैं इनके पास तो फ्री बैठ के चैरिटी पड़ेंगे दूसरे की। सो ये याद रखिएगा। डज इंडिया हैव रूल्स इन प्लेस फॉर डाटा प्रोटेक्शन? क्या इंडिया में डाटा प्रोटेक्शन के रूल्स हैं? तो करेंटली द ओनली मैंडेटरी रूल ऑन डाटा लोकलाइजेशन इज इन इंडिया बाय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो इंडिया में कोई डाटा लोकलाइजेशन का अभी तक लॉ नहीं है, केवल और केवल रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया डाटा लोकलाइजेशन की बात करता है, याद रखिएगा। ओनली थिंग विच इज डाटा लोकलाइजेशन इंडिया इज रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ये याद रखिएगा।
What are the, why are the companies reluctant to comply? क्यों companies मना कर रही हैं? क्यों? क्योंकि cost बहुत ज़्यादा लगेगी. क्यों? आपको server बैठाने पड़ेंगे, UPS generator लगाने पड़ेंगे, cooling cost होगी उनकी, buildings बनाने पड़ेंगे, professional personal companies बनानी पड़ेंगी, infrastructure लगेगा, लोगों को नौकरी देनी पड़ेगी. तो यही reason है कि जो companies हैं वो मना कर रही हैं. They think that India is not yet ready to support this kind of ecosystem. Okay, याद रखिएगा, किसी भी बड़े e-commerce player की जो cost है वो 5 से 10 से 50% बढ़ सकती है. It may go up by 10 to 50% की कितना ज़्यादा लॉ कठिन है उसके ऊपर डिपेंड करेगा, लेकिन 10 से 50% तक कॉस्ट बढ़ सकते हैं. तो कौन सी कंपनी चाहेगी? एक तरीके से मतलब कह सकते हैं आपकी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस खत्म हो जाएगा अगर इस तरीके से डाटा लोकलाइजेशन आ जाता है. तो एक रीज़न ये भी है कि स्टार्टअप को हम अपने अपने कंट्री के स्टार्टअप्स को ज़्यादा मदद करना चाहते हैं. ये भी एक रीज़न है कि हम डाटा लोकलाइजेशन की बात करते हैं. ओके, ये हमारी वाली कंट्रीज तो यहीं पे मेंटेन करेंगी कंपनीज जो नई है, लेकिन जो USA, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया की कंपनीज है वो नहीं बना पाएंगी. ओके, तो याद रखिएगा, जैसे कुछ और कंट्रीज हैं अगर तो देखा जाए कि कनाडा, ऑस्ट्रेलिया प्रोटेक्ट देयर हेल्थ डेटा वेरी केयरफुली. कनाडा, ऑस्ट्रेलिया अपने हेल्थ डेटा को प्रोटेक्ट करते हैं. वियतनाम मैंडेट्स 1 copy ऑफ डेटा टू बी स्टोर्ड लोकली एंड फॉर एनी कंपनी दैट कलेक्ट्स यूजर डाटा टू हैव अ लोकल ऑफिस. तो वियतनाम बोलता है कि आप एक लोकल ऑफिस भी बनाएंगे अपनी वियतनाम में, प्लस आपको स्टोर करना पड़ेगा डाटा को लोकली भी. ओके, ये याद रखिएगा. चाइना मैंडेट्स स्ट्रिक्ट डाटा लोकलाइजेशन इन सर्विस विद इन इट्स बॉर्डर. चाइना भी बोलता है तो ऐसा हमको भी करना चाहिए. ओके, ईयू में थोड़ा अलग होता है. ईयू में GDPR होता है. ओके, GDPR ईयू के अकॉर्डिंग क्या है कि कस्टमर इज द किंग, कस्टमर ही भगवान है. ओके, याद रखेगा. GDPR क्या होता है आप बताइएगा मुझे. वॉट इज GDPR? यू हैव टू टेल मी. इसको ग्लोबल डाटा प्रोटेक्शन रिजीम बोलते हैं, GDPR. तो वॉट इज दैट आप बताइएगा. हॉर्नबिल्स अमंग द टॉप सीड डिस्पर्सर्स. ओके, हॉर्नबिल जो है वो टॉप सीड डिस्पर्सर्स है, लेकिन बहुत ज़्यादा थ्रेटेंड भी हैं. अभी स्टडी की गई पक्की टाइगर रिजर्व में. पक्की टाइगर रिजर्व आपका कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश में. मैंने ये सारी चीज़ें पढ़ाई हुई हैं. मैंने जो नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के ऊपर वीडियो बनाया था उसको ज़रूर देख लीजिएगा. उसमें काफ़ी ज़्यादा आपको इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स, मैंने वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सब बताया हुआ है. तो पक्की टाइगर रिजर्व जो आता है वो अरुणाचल प्रदेश में आता है. हॉर्नबिल टॉप सीड डिस्पर्सर्स हैं, लेकिन वही सबसे अधिक थ्रेटेंड भी है. ये भी न्यूज़ आइटम में था, मेक श्योर यू रिमेंबर. ये बहुत अच्छा कार्टून है, यहाँ आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप और फेसबुक लाइट मैसेंजर, ये सारी चीज़ों का बनाया. एंड दे आर डिक्टेटिंग हाउ द ह्यूमन बींग्स आर बिहेविंग. किस तरीके से आप बिहेव कर रहे हैं, किस तरीके से आप एक्ट कर रहे हैं, उसको कौन डिक्टेट कर रहा है, ये सारी सोशल मीडिया साइट्स डिक्टेट कर रही हैं. तो दैट इज़ द थिंग दैट इज़ हैपनिंग राइट नाउ. सो इज देयर एनीथिंग एल्स? एनवायरमेंटल कॉस्ट ऑफ अ डिजिटल प्लैनेट. तो बेसिकली यहाँ पे बात ये की गई कि जो हम इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, जो फॉर एग्जांपल हम ईमेल करते हैं, फ़ोन करते हैं, इनमें भी कम्युनिकेशन के कारण भी बहुत ज़्यादा हमारे यहाँ एमिशन का लॉस होता है. मतलब कि एनर्जी तो लगती है हर चीज़ में. तो यहाँ पे वही चीज़ है कि जैसे अगर कोई पूछे कि हाउ मच एनर्जी एंड ईमेल, 1 MW का अगर आप ईमेल भेजते तो कितनी एनर्जी लगती है, तो अराउंड 25 वॉट्स पर आर और 20 grams ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड एमिशंस. दिस इज़ द अकॉर्डिंग टू फ्रेंच CNRS रिसर्च सेंटर. तो उन्होंने कहा कि लगभग 20 grams CO2 एमिशन होता है 1 MW ईमेल के उसमें. तो यही कारण है कि जो शेयर ऑफ एमिशन है फॉर इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन शेयरिंग, उसके कारण 2.5% पहले था एमिशन, अब वो बढ़ के 4% हो गया 2020 में हो जाएगा. ओके, सो दैट इज़ द एक्सटेंट की डाटा जो आप भेजते हो इन्वायरमेंट की कॉस्ट लगती है उसमें भी एमिशन होता है इस कारण से. ये सारी चीज़ें हैं. सो दैट इज इट फॉर द डे फ्रेंड्स. आई होप यू लाइक आवर वीडियो. प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब. कीप लविंग अस, कीप शेयरिंग अस. थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे.